प्रोग्रामिंग, गेमिंग और एडिटिंग के लिए आप एक ऑलराउंडर पीसी लेने का सोच रहे हो, वो भी 40-45 हज़ार के अंदर, तो ये बेस्ट कॉन्फ़िग रहेगा। प्रोसेसर आप इसमें यूज़ कर सकते हो Ryzen 5 5600G, मदरबोर्ड आप यूज़ कर सकते हो B450 Tomahawk, रैम आपको लेना है 16GB, 8GB के 2 स्टिक लेना, स्टोरेज के लिए 500GB की NVMe SSD ले सकते हो, पावर सप्लाई आप ले सकते हो 550 वाट का कूलर मास्टर का, कैबिनेट आप ले सकते हो चिपट्रॉनिक्स Titan X। पीसी बिल्ड के साथ साथ आप जॉब भी ढूंढ रहे हो ना, तो हायरेक्ट ऐप आपके काम आएगा, जो कि आपको डायरेक्टली कनेक्ट करवाएगा HR मैनेजर और प्रोजेक्ट लीडर से, वो भी बिना किसी मिडलमैन के। हायरेक्ट पे 1.9 लाख से भी ज्यादा कंपनीज डायरेक्टली हायर कर रही है। हायरेक्ट का एल्गोरिथम आपके डिटेल्स के हिसाब से रिक्रूटर से डायरेक्टली मैच करवा देता है। इसमें आपको प्राइवेसी की भी चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से हायरेक्ट ऐप डाउनलोड करो और अपने लिए नई अपॉर्चुनिटीज को वेलकम करो, क्योंकि हायरेक्ट है तो डायरेक्ट है।